सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल पर। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Vivo V29e के फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम सेटिंग कैसे करोगे। इसके लिए सेटिंग ओपन कर लेना है। जब सेटिंग ओपन करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होगा। आपको ऊपर की थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। जब स्क्रॉल डाउन करोगे नीचे की साइड पे देख सकते हो साउंड एंड वॉल्यूम प्रॉब्लम ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इस पर आपको क्लिक कर देना। जब इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ फर्स्ट वाले ऑप्शन पे देख सकते हैं, यहाँ से वॉल्यूम प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकते हैं। नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब इसको इसको अपने फ़ोन में ऑन कर दोगे तो यहाँ से 150% वॉल्यूम प्रॉब्लम यहाँ से तेज़ कर सकते हो आवाज़। अगर इसको बंद कर दोगे तो यहाँ से 100% खाली तेज़ होगा। इस प्रकार से पहला वाला फीचर भी ऑन कर सकते हो। आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन वोकेशन का वॉल्यूम प्रॉब्लम, यहाँ से भी कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ से देख सकते हो हमारे में शो हो रहा है। इस प्रकार से मैं आपको दिखा देता हूँ मोबाइल वॉल्यूम प्रॉब्लम है, अगर यहाँ से कम हो तो यहाँ से धीम कम कर सकते हो। इसी प्रकार से सेटिंग करना है आपको।